हेलो फ्रेंड्स आज के वीडियो में हम सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर वायरिंग किस तरह की जाती है सीखने वाले हैं, जिसमें हम सीखने वाले हैं फ्रिज में कौन कौन से कंपोनेंट्स कनेक्ट किए जाते हैं, उन कंपोनेंट्स की वर्किंग क्या होती है एंड कनेक्शन किस तरह किया जाता है। सब कुछ आज के वीडियो में हम काफ़ी आसान तरह से सीखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले कंपोनेंट्स की बात की जाए तो रेफ्रिजरेटर में एक कंप्रेसर कनेक्ट किया जाता है। ये कंप्रेसर बेसिकली क्या होता है, गैस के फ्लो करने के लिए यूज़ किया जाता है। अब बात आती है इस कंप्रेसर को स्टार्ट करने के लिए, वहाँ पर हम एक OLP प्रोटेक्टर कनेक्ट करते हैं। यह जो OLP प्रोटेक्टर होता है यह एक तरह से ओवरलोड रिले का कार्य करता है। क्या होता है, जब कंप्रेसर हमारा बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है तो उस कंडीशन में यह OLP प्रोटेक्टर हमारे कंप्रेसर को स्टॉप कर देता है, या जब भी ज़्यादा करंट हमारा कंप्रेसर लेता है तो भी इसे प्रोटेक्ट करने के लिए यूज़ किया जाता है। यह जो OLP प्रोटेक्टर होता है कंप्रेसर में कॉमन टर्मिनल पे कनेक्ट किया जाता है। ध्यान रखिए, कॉमन टर्मिनल पे OLP प्रोटेक्टर कनेक्ट किया जाता है। यहाँ पे 3 टर्मिनल दिए जाते हैं, कॉमन, स्टार्ट और रनिंग। अभी हम इसके बारे में डिस्कस नहीं कर रहे हैं। चलिए ठीक है, इसके बाद हमें इसमें एक रिले कनेक्ट करना होता है। बेसिकली ये जो रिले होता है यह स्टार्टिंग और रनिंग टर्मिनल पे लगता है। OLP प्रोटेक्टर जो होता है वो कॉमन टर्मिनल पे लगता है। रिले कई डिफरेंट टाइप्स के भी होते हैं, इस तरह के भी होते हैं। ये ओपन टाइप का रिले होता है, ये हमारे पास सिंपल रिले होता है। आज के वीडियो में हम इस रिले से कनेक्शन देखने वाले हैं। इसके अलावा वहाँ पर एक थर्मोस्टेट होता है जो कि फ्रिज में क्या करता है, कूलिंग को कंट्रोल करता है। यदि सपोज हमने फ्रिज में, हमारे जो फ्रिज है वो 5 डिग्री सेल्सियस या 0 डिग्री सेल्सियस या 10 डिग्री सेल्सियस जो भी उसमें सेट होता है, यदि ज़रूरत से ज़्यादा कूलिंग हमारे फ्रिज में हो जाएगी तो ये थर्मोस्टेट क्या होगा, कूलिंग को स्टॉप करने के लिए या कंप्रेसर को स्टॉप करने का कार्य करता है। जितनी कूलिंग चाहिए उतनी कूलिंग रहेगी तो हमारा जो थर्मोस्टेट रहेगा वो जो कंप्रेसर है उसे स्टार्ट करके रखेगा। यदि ज़्यादा कूल हो जाएगा तो ज़्यादा कूल होने की कंडीशन में थर्मोस्टेट उसे कंप्रेसर को स्टॉप कर देगा और हमारा फ्रिज स्टॉप हो जाएगा। इसके अलावा उसमें एक डोर स्विच कनेक्ट किया जाता है। जब भी हमारा डोर क्लोज होता है तो यहाँ से क्लोज होने की कंडीशन में यहाँ से सप्लाई निकलती है और ये जाके हमारे बल्ब को ऑन करती है। काफ़ी सिंपल होता है। डोर स्विच एक तरह से एनो का कार्य करता है। जब डोर क्लोज होता है तो यहाँ से की सप्लाई यहाँ से निकलती है और हमारे बल्ब को ऑन करती है। चलिए अब कनेक्शन की बात की जाए तो हमारे पास यहाँ पे एक सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर है। उसमें सबसे पहले हमें सप्लाई किस तरह से देना होगा, तो उसके लिए एक स्विच कनेक्ट किया है, एक कंप्रेसर कनेक्ट किया है। कंप्रेसर में कॉमन के कनेक्शन के लिए एक OLP प्रोटेक्टर कनेक्ट किया है। इसके अलावा यहाँ पे एक रिले कनेक्ट किया है और यहाँ पे एक थर्मोस्टेट जो कि हमारे फ्रीजर में कनेक्ट किया जाता है। एक यहाँ पर बल्ब कनेक्ट किया है और एक यहाँ पे डोर स्विच कनेक्ट किया है। चलिए अब कनेक्शन की बात की जाए तो कनेक्शन हमारे पास यहाँ से 3 वायर हमारे पास सप्लाई के आते हैं, फेज, न्यूट्रल और अर्थ। सबसे पहले हम अर्थिंग का कनेक्शन देखा जाए तो अर्थिंग का कनेक्शन काफ़ी सिंपल होता है। यहाँ से अर्थिंग जाकर हमारा बेसिकली फ्रिज की बॉडी पर हम कहीं पर भी कनेक्ट कर सकते हैं, तो जिससे हमें शॉक नहीं लगे। तो यहाँ पर हमने अर्थिंग कनेक्ट कर दिया है, काफ़ी सिंपल है। अब बात आती है न्यूट्रल की वायरिंग। न्यूट्रल हमें कहाँ पे देना होता है, तो न्यूट्रल हमें यहाँ पे कंप्रेसर में कनेक्ट करना होता है और यहाँ पर एक बल्ब में कनेक्ट करना होता है। 2 जगह हमें न्यूट्रल कनेक्ट करना होता है। तो जो न्यूट्रल होता है वह OLP प्रोटेक्टर में हम सबसे पहले कनेक्ट कर देते हैं। देखिए 3 वायर हमारे पास नीचे आते हैं, तो जो न्यूट्रल वायर होता है वह यहाँ पे OLP प्रोटेक्टर में कनेक्ट हो जाता है और OLP प्रोटेक्टर से ही न्यूट्रल को हम एक लूपिंग लेते हैं और यहीं से निकल के हमारे बल्ब में कनेक्ट हो जाता है। तो आप देख सकते हैं हमारे न्यूट्रल की वायरिंग यहाँ पर कंप्लीट हो गई है। कंप्रेसर में न्यूट्रल मिल जाएगा जो कि कॉमन टर्मिनल पे आकर लगेगा। ध्यान रखिए, कॉमन टर्मिनल में OLP का कनेक्टर यहाँ से इस तरह से फिट हो जाएगा, तो न्यूट्रल हमारे कंप्रेसर में भी मिल गया है और इस बल्ब में भी मिल गया है। अब बात आती है फेज वायरिंग की, तो फेज हमारा नीचे कहीं नहीं लगता है, सबसे पहले जाता है थर्मोस्टेट में। थर्मोस्टेट में जाता है, थर्मोस्टेट के एक टर्मिनल पे कनेक्ट कर देते हैं। यदि कूलिंग वहाँ पर प्रॉपर होगी तो यहाँ से सप्लाई निकलेगी, यदि कूलिंग ज़्यादा होगी तो वहाँ पर यहाँ से सप्लाई नहीं निकलेगी, थर्मोस्टेट उसे ऑफ कर देगा। ये थर्मोस्टेट खराब हो जाएगा या वर्क नहीं करेगा तो भी हमारा कंप्रेसर स्टार्ट नहीं होगा। ये सप्लाई को पास तभी करेगा जब कूलिंग प्रॉपर होगी और उसे कूलिंग की रिक्वायरमेंट होगी तो ही पास करेगा। और यहाँ पे ये देख सकते हैं ये क्या होता है, इसमें एक SO2 गैस होती है जो कि इवोपोरेटर से टच की जाती है, जिससे क्या होता है हमारा जो बेसिकली थर्मोस्टेट क्या होता है, टेम्परेचर को सेंस करते रहता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, देखिए थर्मोस्टेट के दूसरे टर्मिनल से सप्लाई निकलती है और सबसे पहले जाती है यहाँ पे डोर स्विच में। डोर स्विच के एक टर्मिनल में कनेक्ट हो चुका है। देखिए
जब डोर स्विच ऑन रहे या क्लोज, हमारा डोर क्लोज रहेगा तो ये प्रेस होगा इस तरह से, और डोर क्लोज होने की कंडीशन में यहाँ से सप्लाई निकलेगी और ये जाके हमारे बल्ब को ऑन करेगी। तो हमारा बल्ब ऑन कब होगा? जब ये डोर क्लोज होगा। यदि डोर को हम ओपन कर देंगे तो ओपन करने से ये खोल देंगे तो खोलने की कंडीशन में हमारा जो बल्ब होगा वो ऑफ हो जाएगा। इस तरह बल्ब को हम डोर स्विच से कनेक्शन करते हैं। डोर स्विच एक तरह का स्विच होता है जो कि एनो का कार्य करता है। अब बात आती है कंप्रेसर में फेस कहाँ पे देना है। हमारा सभी कनेक्शन कंप्लीट हो चुका है। कंप्रेसर में फेस की बात की जाए तो यहाँ से हमारा एक वायर निकलेगा और यह रिले में जो रनिंग वाला टर्मिनल होता है, रनिंग वाले टर्मिनल में इसे कनेक्ट करना है। ये रिला हमारा इस तरह से आएगा और यहाँ पर रनिंग और स्टार्टिंग में कनेक्ट हो जाएगा। बेसिकली क्या होता है, रिले में एक प्लंजर होता है जो कि प्लंजर क्या होता है, स्टार्टिंग को जस्ट टच करता है और जैसे ही हमारा कंप्रेसर स्टार्ट हो जाता है तो प्लंजर का कार्य कंप्लीट हो जाता है और हमारा जो बेसिकली कंप्रेसर होता है वो रनिंग और कॉमन टर्मिनल से रन करता है। जब हमारा कंप्रेसर स्टार्ट होता है तभी तक जस्ट स्टार्टिंग में यहाँ पे एक कनेक्टर कनेक्ट किया जाता है जिसे प्लंजर कहते हैं। तो यहाँ पे कनेक्शन होता है स्टार्टिंग में, और जैसे ही एक बार हमारा कंप्रेसर स्टार्ट हो जाता है तो स्टार्टिंग से कनेक्शन कट जाता है और हमारा यहाँ से फेज रनिंग वाइंडिंग में इस तरह से मिल जाता है। तो हमारी फेज हमेशा कॉमन और स्टार्टिंग में देना है, इस चीज़ का आप ध्यान रखिए। तो इस तरह से आप आसानी से सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर का कनेक्शन कर सकते हैं। काफ़ी सिंपल, यदि आपको एक बार समझ में आ गया तो आप आसानी से कनेक्शन कर सकते हैं। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताएं। कोई डाउट हो तो कमेंट्स में ज़रूर पूछें, हम पूरी कोशिश करें उसका जवाब दे सके। तो आज के लिए इतना ही।